हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस कैसे हैं आप सब। और गाइस आज का जो व्लॉग है बेसिकली इंजन नॉइस के ऊपर है। काफ़ी ज़्यादा मैं यूट्यूब पे वीडियो देख रहा हूँ और मैंने एक चैनल पे यार कमेंट किया था कि भाई यूट्यूबर है, नाम नहीं लूँगा उनका, उन्होंने राइडर आई है नई, भाई उसकी उन्होंने भाई रिव्यू डाला है उन्होंने कि भाई किस तरह की बाइक है। तो भाई मैंने उस पर जस्ट इतना लिखा था, मैंने कहा जी इसमें लुकिंग वाइज और इसकी परफॉर्मेंस, खैर भाई राइडर चाहे जितनी मर्जी अच्छी बाइक है, मैं कह रहा हूँ चलो इससे अच्छी है, उससे थोड़ा बहुत पिकअप अपनी बाइक से इससे एक्सट्रीम से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो मैंने इसमें लिखा था खाली कि भाई एक्सट्रीम की परफॉर्मेंस और बिल्ड क्वालिटी ठीक है। तो भाई उस पर बहुत सारे कमेंट आने लगे कि भाई ये ऐसी है बाइक, ये फैसी है, मतलब कोई कह रहा है केकड़े जैसी है। भाई केकड़े जैसी तो कहीं से नहीं लग रही। आप बताओ भाई, जिसने लिए केकड़े जैसी लगती है भाई 125 सीसी सेगमेंट में कहीं से केकड़े जैसी नहीं लगती। चलो अब छोड़ो सारी बातों को, जोक सपाट, अब बात करते हैं इसकी इंजन नॉइस की। तो गाइस इंजन नॉइस देखो, मैंने यूट्यूब पे भी कई सारी वीडियो देख रहा हूँ, कई लोग बोल रहे हैं इंजन नॉइस, और कमेंटों में भी उसमें आ रहा था इंजन इसका बकवास है, इंजन नॉइस आ रही है। तो भाई मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं और जो नए व्यूअर्स देख रहे हैं, तो गाइस मैं आपको पहले बता देता हूँ कि जो जून से पहले की बाइकें आई थी ना, उनके अंदर इंजन नॉइस ज़्यादा थी। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये मैंने कितनी चला दी है। देखो गाइस, ये कितनी चला दी मैंने, ये देख लो 2577 किलोमीटर चला दिए मैंने, झूठ तो नहीं है, देखो आपके सामने है। अब मैं इसका इंजन नॉइस सुनाता हूँ, देखो सेल्फ मार के, एक सेकेंड। अब इसके इंजन में आपको कोई फालतू आवाज़ दे रही है। अब मैं वो भी बताऊंगा आपको कि भाई आवाज़ क्यों आती है। सुनो पहले आवाज़, भाई एकदम फर्स्ट क्लास आवाज़ है और मैं इसको 25 किलोमीटर चला के आ चुका हूँ। अब गाइस मैं आपको बताता हूँ इंजन नॉइस की आवाज़ क्यों आती है। भाई पहली बात, इसकी टैपट की आवाज़ भी आ सकती है। ऊपर टैपट होते हैं यहाँ पे, वो एडजस्ट करवाने होते हैं। खैर वो सेकंड सर्विस में हो जाएंगे, फर्स्ट सर्विस में तो मेरे नहीं हुए क्योंकि दिक्कत भी नहीं थी। हल्के हल्के इसके टैपट ढीले हो रहे हैं, लेकिन अभी इतनी दिक्कत मेरे को इसमें नहीं आ रही है। दूसरा, अब कई बंदे हैं इसको रेगुलर चला रहे हैं, जैसे मान लो आप 25 किलोमीटर चल दिए, 50 किलोमीटर नॉन स्टॉप चला रहे हो, इसको आप 100 किलोमीटर नॉन स्टॉप चला रहे हो। इस सिचुएशन में क्या होता है गाइस, इंजन ऑयल जो होता है बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है गाइस। अब ओवर हीटिंग होएगी गाड़ी, कोई भी गाड़ी, आप कार भी ले लो, लगातार 100 किलोमीटर चलाओगे भाई, थोड़ा बहुत तो रेस्ट लोगे ही आप भी, है ना। तो बाइक है यार ये, इसको 25 किलोमीटर चला लिया, थोड़ा सा रेस्ट लो। आप रास्ते में आप लॉन्ग राइड कर रहे हो तो 25 किलोमीटर चला रहे हो, थोड़ा सा रेस्ट लो। और जब ज़्यादा इंजन चलता है ना, रेगुलर चलता है, हीटिंग होती है, तो इंजन ऑयल जो होता है बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है। तो पतला होने से क्या है, फिर टैपट की आवाज़ आने लग जाती है, वो ऑटोमेटिक आती है। ये तो आप भी जानते हो कि भाई जब लोहा गर्म होता है तो वो थोड़ा सा लचीला हो जाता है ना। तो इस तरह इंजन जब गर्म होता है तो इंजन ऑयल भी पतला हो जाता है, इसलिए उसमें इंजन नॉइस थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। वो हर बाइक में होता है, ऐसा नहीं है इसमें होता है। मेरे पास पल्सर 180 थी, उसको जब मैं 25 किलोमीटर चला लेता था ना, इसके इंजन में तो फिर भी इतनी आवाज़ नहीं आती है। वो बड़े इंजन में से भी शाय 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 करने की आवाज़ आने लग जाती थी। पल्सर 180 में बता रहा हूँ मैं, आज से आपको 10 साल पहले की बात बता रहा हूँ। मेरे पास 180 थी पल्सर, और मैंने ब्लैक एडिशन लिया था, जब वो बिल्कुल ब्लैक एडिशन आया था, उसमें 120 नंबर टायर उसके अंदर भी था गाइस, और इसके अंदर भी है। और ये 125 सीसी की गाड़ी है और भारी बाइक है, 136 kg है। इसके ऊपर आप बैठ रहे हो, मान लो आपका 80 किलो वजन है, तो 135 और 80 kg हो गया, कितना हो गया, अब आप 110-115 किलो हो गया। तो अब इतनी भारी चीज़ चलेगी रोड पे तो थोड़ा सा उसको गर्म भी तो होगी, इंजन हीट होगा, तो उसको थोड़ा रेस्ट देना होता है गाइस। ओके। और आप लोगों की बाइक में भाई कुछ कमी आ रही है। एक हमारे गौरव जी, उन्होंने कमेंट कराए कि भाई ये ट्रैफिक में 3-4 बार बंद हो गई। गौरव जी मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ये क्लच की अगर आपकी बाइक में प्रॉब्लम है तो इसको ठीक करा लो। ये मैं पहले भी इसका व्लॉग भी डाल रखा है मैंने, क्लच केबल प्रॉब्लम के नाम से है। और शुरू में कमेंट लिखा हुआ है कि भाई एवरी एक्सट्रीम हैव दिस प्रॉब्लम, क्लच केबल प्रॉब्लम, एवरी एक्सट्रीम हैव क्लच केबल प्रॉब्लम। तो इसको सही करा लो। इसकी वजह से भी बाइक बंद होती है, स्लो में ज़्यादा बंद होती है, सेकंड गियर में खासकर। मैं भी बहुत परेशान होता था, मैंने खुद सही कराया। और दूसरा, इसका प्लग का गैप वगैरह चेक करा लो, ठीक है। स्पार्क प्लग शॉर्ट तो नहीं है, वो भी चेक करा लो।
ओके गौरव जी। और दूसरा एक चीज़ और बताता हूँ, मान लो आपकी ट्रैफिक में गाड़ी बंद हो गई, आपने सेल्फ मारा फिर भी स्टार्ट नहीं हुई, तो जब दोबारा सेल्फ मारो ना तो क्या करो, सेल्फ के साथ साथ थोड़ा सा एक्सीलेटर ले लो। जैसे आपने सेल्फ दिया और थोड़ा सा एक्सीलेटर ले लो तो ये जल्दी स्टार्ट होएगी, और एक्सीलेटर देते हुए अपना आराम से फर्स्ट गियर में आप इसको पिकअप करो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। सेकंड गियर में मत उठाना अगर गाड़ी रुकी हुई है तो, नहीं तो बार बार बंद होएगी। ओके गाइस, तो और कोई दिक्कत आ रही है भाई, कोई नया व्यूअर है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना भाई। ओके 1K का टारगेट है भाई अपने सब्सक्राइब का। ओके गाइस, तो और कोई नई किसी ने बाइक ली है उसमें प्रॉब्लम आ रही है भाई, मेरे कहने पे मेरे सब्सक्राइबर भाइयों ने कईयों ने नई बाइक ली है, तो चिंता मत करो, कोई दिक्कत नहीं आएगी तो भाई उसका सलूशन निकालने के लिए बैठे हैं। और एक कमेंट और आया था वाइब्रेशन। हाँ भाई, वाइब्रेशन थोड़ी बहुत इसमें आती है, पैरों पे भी आती है, फुट रेस्ट की आती है, हाथों में भी आती है, ऐसी बात नहीं है भाई। 1,17,500 में दिल्ली में ऑन रोड प्राइस है। इतने में यार इतनी अच्छी बाइक मिल रही है, इतना कुछ इसके अंदर माल लगा रखा है, तो थोड़ा बहुत तो यार एडजस्ट करना पड़ता है। बिल्कुल तो है नहीं कि भाई ये 2 लाख की है। अभी यहाँ पे गार्ड साहब बैठे थे, उन्होंने बोला कितने की ली, 1,30,000 की, 1.5 लाख की ली। तो मैं अपने घर पे भी जब इसको लेके गया था ना तो घर वाले ही बोले थे 1.5-2 लाख रुपए की बाइक ख़रीद के लाया। जब मैंने उनको बताया ना 1,17,500 रुपये की बाइक है ये, तब उनको भी यकीन नहीं आ रहा था। तो इतने प्राइस में इतना सब कुछ इसमें दे रखा है, तो थोड़ी बहुत वाइब्रेशन यार हर बाइक में आती है। ऐसा नहीं है, मेरे पास शाइन थी, पल्सर 180 थी, उसमें भी वाइब्रेशन आती थी। ओके, और इसकी हैंडलिंग तो बल्कि बहुत ज़्यादा स्मूथ है। ओके गाइस, और कुछ प्रॉब्लम आ रही हो तो भाई बताना, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए ओके, टाटा, सी यू, टेक केयर, बाय। और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करना ना भूलें, और बेल को ऑल आइकन पर कर दें अगर आप मेरा कोई नए भाई है तो। ओके गाइस, मिलते हैं, सी यू, टेक केयर।